नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अमित गौतम आपको आज दो मेडिसिन ऐसी बताऊंगा जो बच्चों को होने वाले सर्दी, खांसी, बुखार, उल्टी में बहुत ही अच्छा रिस्पांस देती है और रामबाण की तरह काम करती है गर्मियों के मौसम में होने वाले इन प्रॉब्लम में। पहली मेडिसिन है मेरी ब्रायोनिया एल्बो 1 ml में आपको रखना है अपने घर पे। दूसरी मेडिसिन है इपिका 200, इसको भी अपने घर पे रखना है। और दोनों को जब भी किसी बच्चे को ये प्रॉब्लम हो तो इन दोनों दवा को 2-2 बूंद हर एक घंटे पे देना है। आप देखिएगा कि ये दवा रामबाण की तरह काम किया और बच्चा जल्दी से जल्दी ठीक हो गया।